हेलो दोस्तों, हमारा मिट्ठू बैठा हुआ है। देख सकते हैं कितना प्यार। दीपक कहता है। और क्या कहता? हाँ, क्या खाओगे? कुछ तो बोलो। ठंड लग रही है। देखो कब कब आ रहा है। ये देखो, मैं हमला कर दिया इसने मुझ पे काटने के लिए। मिट्टू ये शरारत करती है, देखो कट्टी करता है। मारो। किसने मारा? किसने मारा? दीपक बाबू।